स्कूटी कौन सा आप लोग देख लीजिए। जस्ट इस जगह पे लेफ्ट हैंड साइड में ना मैस्ट्रो इज, तो इसके साथ ही साथ आप लोग को फ्रंट साइड में दिखाई दे रहा है हीरो की कंपनी का ये स्कूटी है। चलिए आप लोग को देखा था प्रॉब्लम इसके अंदर क्या है। जैसे चाबी से इसको ऑन किया उसके बाद ही स्टार्ट करने के बाद आप लोग को देख सकता, देखो स्टार्ट तो हो चुका, लेकिन जैसे है ना अभी इस कंडीशन में अभी स्कूटी चालू है, जब चल रहा है ना इसी टाइम पे एक आवाज़ कर रहा है, आप लोग साउंड सुन सकता है। कैसा है, ब्रेक को पकड़ने के बाद है ना जब इसको एक्सेलरेटर को घुमाएगा ना उस टाइम साउंड कर रहा है। मैं मोड़ा बस आप लोग साउंड तो सुन पाया, ये कहाँ से इसका फॉल्ट हो सकता। चलिए फ्रेंड, आप लोग अगर न्यू मैकेनिक है ना तो आप लोग ये वाला वीडियो अगर कंप्लीट देख सकता तो अभी आप लोग को 100% प्रॉब्लम को पता कर सकता। चलिए फ्रेंड, अभी डायरेक्ट है ना क्या करेगा, जस्ट लेफ्ट हैंड साइड का है ना ये क्लास कवर को ओपन करना पड़ेगा। कहाँ पे फॉल्ट है आप लोग को डिटेल के साथ में एक्सप्लेन करता। चलिए लेफ्ट हैंड साइड में इसकी क्लास साइड सबसे पहले ओपन करता और आप लोग को प्रॉपर तरीके से देखा था कहाँ पे इसका फॉल्ट है। क्लास साइड ओपन करने के बाद ही है ना आप लोग को देख पा रहा है इस जगह पे है ना जो ड्राइव बेल्ट है ना पूरे तरीके से ये लूज हो चुका, इसके वजह से है ना इस तरीके से साउंड कर रहा है। चलो डायरेक्ट देख पा रहे ये पूरा टच कर रहा है, तो इसी कंडीशन में क्या करेगा, इस चेंज करके देगा ना तो प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। चलिए लेकर आता और इसको फिट ओपन करके लेता और आप लोग को प्रॉपर फिट करके देखा था इसका साउंड अभी किस तरीके से है। देख लीजिए ये जो आप लोग को देखा है डुएट का और इसके साथ साथ मैस्टर एज का आप लोग अभी एमआरपी भी देख सकता है 312 रुपये है, ये रोलोन का है। चलिए डायरेक्ट इसी को ओपन करके आप लोग को देखा था, ओपन करो बस फिटिंग करो फटाफट। देख लीजिए फ्रेंड, ये प्रॉपर तरीके से न्यू वाला बेल्ट ऐसे को ढाल दिया और ये मेरा हाथ में देख पा रहा है ये ओल्ड वाला है। चलो डायरेक्ट इस वाला कवर को लगा देता और आप लोग को स्कूटी स्टार्ट करने के बाद आप लोग को प्रॉपर तरीके से देखा था। जैसे चाबी स्विच को ऑन किया स्टार्ट करके लिया, उसके बाद है ना पहले ब्रेक को प्रेस करने का बाद ही है ना पिकअप दे रहा था ना उस टाइम आवाज़ आ रहा था। अभी आप लोग चेक करके देख सकता, मारो एक्सेलरेटर मारो मारो, बस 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 बस। तो आप लोग देख लिया इसका जो प्रॉब्लम था ना 100% सॉल्व हो चुका। वीडियो देखिए, अगर आपको थोड़ा सा भी जानकारी मिला तो ज़रूर से लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं ना सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।